यह पुलिस वाली अपनी भाभी का हाथ गैस चालू करके तवे पर रखकर कहती है, आज फिर तूने रोटी बनाने में लेट कर दी। फिर पुलिस वाली इसे पकड़कर बाहर लाते हुए कहती है, तेरे रोज रोज के बहाने हो गए। तभी ये लड़का आकर कहता है, आज इसका किस्सा खत्म कर देते हैं। मैं इसके लिए फांसी का फंदा लेकर आता हूं, आज इसे पंखे से लटकाएंगे। अभी ये फांसी का फंदा लाकर महिला के गले में डालकर पंखे पर टांगने लगता है। आगे देखने से पहले भक्त इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिख दो। तुम्हारी माता पिता की उम्र 100 साल हो जाएगी। माँ के लिए सब्सक्राइब कर दो। लेकिन यहां पर गेट तोड़ ढांचकर पुलिस वाला आ जाता है। ये देखकर दोनों डर जाते हैं। फिर ये डीएसपी पुलिस वाली को सस्पेंड कर देता है।